घने जंगल के बीचों बीच एक पुराना विशाल बरगद का पेड़ था। उसके नीचे मिट्टी से बना एक छोटा सा गुफानुमा घर था। वहीं रहता था एक भालू। नाम था भोलू। भोलू बाकी जानवरों की तरह ताकतवर जरूर था, लेकिन किस्मत उसकी हमेशा साथ नहीं देती थी। कभी जब वो शहद लेने पेड़ पर चढ़ता तो गिर जाता, कभी जब वो फल तोड़ने जाता तो पेड़ की डाली टूट जाती। कभी तो किस्मत मुस्कुराएगी, हर बार मेरे हिस्से में दर्द ही क्यों आता है। भोलू का जीवन आसान नहीं था। बचपन में ही उसके माता पिता का निधन हो गया था। तब से वह अकेला था। जंगल के बाकी जानवर उसे अभागा कहते और दूर रहते। अरे हटो हटो, बदकिस्मत भालू आ रहा है। जहाँ ये जाता है वहाँ मुसीबत अपने आप चली आती है। हाँ हाँ, सच में। पिछले हफ्ते जब ये नदी के पास गया था तो मछलियां ऊपर तैरने लगी थीं। भोलू हर बार बस मुस्कुरा देता। वो किसी से कुछ नहीं कहता था। कभी कभी उसकी आंखों में आंसू आते, लेकिन वो उन्हें भी छुपा लेता, जैसे दर्द उसका सबसे अच्छा दोस्त हो। एक दिन जंगल में एक बड़ी मंडी लगी। हर साल की तरह हर जानवर अपने अपने सामान बेचने आया था। कोई फल, कोई लकड़ी, कोई शहद। भोलू भी वहां पहुंचा। उसने सोचा शायद आज उसे कोई काम मिल जाए। अरे भोलू, तू यहाँ क्या कर रहा है? तेरे आने से तो हमारी दुकान ही बंद हो जाएगी। मैं बस मदद करना चाहता था, शायद कुछ काम मिल जाए। हमें तेरी मदद नहीं चाहिए। तू आया और पिछले साल बारिश हुई थी, सारा सामान बह गया था। भोलू चुपचाप चला गया। उसकी आंखों में पानी भर आया। वो जानता था उसकी किस्मत फिर हंस रही है, लेकिन उस पर नहीं। शाम होते होते आसमान पर काले बादल छा गए। धीरे धीरे हवा तूफान में बदल गई। पेड़ गिरने लगे। हर जानवर अपनी जान बचाने भाग रहा था। अरे नहीं, सब फंस गए हैं, मुझे कुछ करना होगा। भोलू ने बिना सोचे समझे खुद को तूफान में झोंक दिया। उसने एक हिरण को अपने कंधों पर उठाया, छोटे बंदरों को अपने सिर पर बैठाकर सुरक्षित जगह पहुंचाया। उसकी पीठ पर चोट लगी, पंजों से खून बहने लगा, लेकिन उसने किसी को मरने नहीं दिया। भोलू, हमने तुझे गलत समझा। तू ही तो असली हीरो है। तू भाग्यशाली है भोलू, हमारी किस्मत बन गया तू। सब जानवर अब भोलू की तारीफ कर रहे थे, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। तूफान के बाद जंगल में शांति लौट आई। भोलू ने सोचा अब सब ठीक हो जाएगा, लेकिन अगले ही दिन जंगल के बीचों बीच आग लग गई। कोई तो कुछ करो, पूरा जंगल जल रहा है। जंगल में भीषण आग लग गई थी और आग फैलती जा रही थी। घबराओ मत, मैं पानी लाता हूँ। भोलू दौड़ा नदी की ओर, लेकिन नदी सूख चुकी थी। हर ओर धुआं और तपिश थी। भोलू, ये आग उसी दिशा से आई है जिधर तू रहता है। कहीं ये तेरी बदकिस्मती तो नहीं? क्या मेरी कोशिशें भी किसी काम की नहीं? अगर मैं ही अपशकुन हूँ तो मैं चला जाता हूँ हमेशा के लिए। वो रात बहुत भारी थी। भोलू ने जंगल छोड़ दिया बिना किसी को बताए। भोलू जंगल से बहुत दूर चला गया। दिन बीते, रातें गुजरी। भूख और ठंड ने उसका शरीर कमजोर कर दिया। कभी वो पहाड़ी गुफा में सोता, कभी पेड़ के नीचे। जंगल में सुबह हुई। शायद सच में मैं बदकिस्मत हूँ। जंगल ने मुझे छोड़ा और अब ये दुनिया भी शायद मुझे नहीं चाहेगी। अचानक जंगल के बीच से एक लड़की की रोने की आवाज आई। कौन है जो रो रहा है? डरो मत बच्ची, मैं तुम्हें घर तक छोड़ दूंगा। धन्यवाद भालू दादा, आप मेरी मदद कर रहे हो मुझे मेरे घर तक पहुंचने में। भोलू ने बच्ची को अपनी पीठ पर बैठाया। कई मील चलने के बाद वो इंसानों के गांव पहुंचा, लेकिन जैसे ही गांव वालों ने उसे देखा, भालू हमला कर देगा, मारो इसे। रुको, मैं इसे बचाने आया था। रुको, ये मेरे दोस्त हैं, इसने मेरी जान बचाई है। गांव वाले चुप हो गए। उन्होंने पहली बार देखा कि एक जानवर भी इंसानों से ज्यादा इंसान हो सकता है। भोलू अब गांव का हिस्सा बन गया था। वो बच्चों के साथ खेलता, फसलों की रखवाली करता और हर किसी की मदद करता। भोलू, तू तो हमारे लिए भगवान का तोहफा है। तेरे आने से खेतों में कोई जानवर नहीं आता। देखो माँ, भोलू
आज मेरे साथ खेल रहा है। भोलू के दिल में अब सुकून था। वो समझ चुका था कि जहां अच्छाई होती है वहीं किस्मत लौट आती है। उधर जंगल में भोलू की चर्चा चल रही थी। सुना तुमने? वही भोलू अब इंसानों के गांव में रहता है। सब उसे अपना रक्षक कहते हैं। हमने उसे ठुकराया था और उसने हमें सिखाया कि नेकी कभी व्यर्थ नहीं जाती। कई महीने बाद भोलू वापस जंगल लौटा। अब वो पहले जैसा नहीं था। उसके चेहरे पर आत्मविश्वास था, आंखों में दया और दिल में शांति। सभी जानवर उसके स्वागत में खड़े थे। पेड़ों के बीच से सूरज की सुनहरी किरणें झर रही थीं। भोलू भाई, हमें माफ कर दो। हमने तुझे गलत समझा। माफ करने में सुकून है और सुकून में ही सच्ची ताकत। भोलू अब जंगल का रक्षक कहलाया। वो हर छोटे बड़े जानवर की मदद करता, घायल पक्षियों का इलाज करता। कई महीने बीत गए। भोलू अब जंगल का रक्षक बन चुका था। हर जानवर उसके सम्मान में खड़ा होता, हर कोई उसे प्यार करता। लेकिन जंगल की शांति ज्यादा दिनों तक टिक नहीं पाई। दूर पहाड़ों से एक नई मुसीबत उठ रही थी। ये जंगल अब मेरा है। पहाड़ियों के पार से एक विशाल भयंकर शेर आया था। नाम था काला सिंह, जिसकी वजह से उसका पुराना जंगल तबाह हो गया था। ये कौन है? हमारी तरफ क्यों आ रहा है? ये वही है जिसने 2 जंगल उजाड़ दिए। यह विनाश लेकर आता है। मैंने सुना है यहाँ एक रक्षक भालू रहता है। उसे बोलो मेरे सामने आए। मैं यहाँ हूँ। ये जंगल मेरा परिवार है और मैं किसी को नुकसान नहीं पहुँचाने दूंगा। तुम एक भालू, मेरे सामने खड़े होने की हिम्मत? डर कर जीने से अच्छा है दूसरों के लिए लड़कर मरना। जंगल के सभी जानवर छिपकर देख रहे थे। उन्हें याद आ गया कि पहले उन्होंने भोलू को कितना दुख दिया था। आज वही उनके लिए खड़ा था। दोनों में घमासान युद्ध चालू हो गया। मैं नहीं हारूंगा। आज मेरी ताकत पर पूरा जंगल का भविष्य टिका है। ये कैसे? तुमने मुझे कैसे घायल कर दिया? क्योंकि यह सिर्फ मेरी लड़ाई नहीं थी, ये उन सब की दुआओं की ताकत थी जिन्हें मैंने कभी अकेला नहीं छोड़ा। काला सिंह कमजोर पड़ गया। वो जंगल छोड़कर भाग गया और कभी वापस नहीं आया। जानवर भागते हुए आते हैं। भोलू भाई, तुमने हमें बचा लिया। आज हमें समझ आया असली ताकत दिल में होती है। और किस्मत, वो उन्हीं का साथ देती है जो दूसरों का साथ देते हैं। मैंने कुछ नहीं किया, बस मेरा जंगल मेरा परिवार है। उस दिन जंगल ने भोलू को एक सम्मान दिया, जंगल का महारक्षक। अब भोलू को कोई भी जानवर अब शकुनी या बदकिस्मत नहीं कहता था। पेड़ों पर फूल खिले, पक्षियों ने गीत गाए। हर दिल में सिर्फ एक नाम था, भोलू। अब मैं बदकिस्मत नहीं, भाग्य का अपना दोस्त बन चुका हूँ।